नहीं दिया दोस्तों, कुछ नहीं दिया। और दंगे का आरोप, अरे दंगा कराएगी सरकार, दंगा कराएंगे सरकार में बैठेंगे कैबिनेट मिनिस्टर और आरोप थोप देंगे संगीत सोम जैसे कार्यकर्ता। ऐसे कार्यकर्ता पे क्यों थोप देंगे? क्योंकि संगीत सोम एक आम किसान परिवार से आया है, वो जानता है विधायक का कार्य क्या होता है। मैं जानता हूं कि विधायक को किसानों की लड़ाई लड़नी चाहिए, मैं जानता हूं कि एक विधायक को युवा को रोजगार नहीं मिलता, उसकी लड़ाई लड़नी चाहिए। अरे मैं जानता हूं कि बहन बेटी की इज्जत के साथ खिलवाड़ हो रहा हो तो एक विधायक को लड़ाई लड़नी चाहिए। और मैं जानता हूं अगर उत्तर प्रदेश जैसी जगह में कोई गाय काटने का काम करता हो तो उसके खिलाफ भी लड़ाई एक विधायक को लड़नी चाहिए। मैं वही लड़ाई लड़ता हूं, मैं वही लड़ाई लड़ता हूं। मैं किसान की लड़ाई लड़ता हूं, मैं गरीब की लड़ाई लड़ता हूं, मैं व्यापारी की लड़ाई लड़ता हूं, मैं युवा की लड़ाई लड़ता हूं और मैं गाय काटने वालों के खिलाफ लड़ता हूं, बहन बेटी की इज्जत के लिए लड़ता हूं। लेकिन ऐसा विधायक सरकार को विधायक नहीं लगता दोस्तों। और क्यों नहीं लगता? कि जो साफ साफ ठोक के सरकार के खिलाफ बात कहता हो वो सरकार को अच्छा नहीं लगता और उस पर आतंकवाद जैसे मुकदमे लगा दिए जाते हैं दोस्तों। इस सरकार ने, इस उत्तर प्रदेश की निकम्मी सरकार ने उस पर आतंकवाद तक का मुकदमा लगाया। अरे मैं चैलेंज करता हूं इस सरकार को, अगर तुम एक भी आरोप सिद्ध कर दे तो अपना सर कलम करा लूंगा। अगर आप कोई कमी नहीं छोड़ी दोस्तों, कोई कमी नहीं छोड़ी। सरकार को हमने सरकार की औकात बताने का काम किया, लेकिन सरकार ने कोई कमी नहीं छोड़ी। मुझ पे तो कभी किसी को एक चांटा मारने का भी मुकदमा नहीं हुआ करता था दोस्तों। लेकिन मुझ जैसे कार्यकर्ता को, भारतीय जनता पार्टी के छोटे से कार्यकर्ता को सरकार ने जेल में भी भेजा तो मेरे घर से 1000 किलोमीटर दूर भेजा, और वो भी ऐसी जेल में भेजा जहां 10 से 12 घंटे लगने चाहिए थे दोस्तों, मुझे 35, 36 घंटे में ले जाया गया। और क्यों ले जाया गया? कि जिससे बहुत इस पे अपने देश का जुनून सवार है, बहुत गाय माता का जुनून सवार है, बहुत किसान की बात करता है, युवा की बात करता है। जब जंगलों में घूमेगा इस तरीके से टूटी गाड़ियों में तो इसका मनोबल टूट जाएगा, इसलिए करा गया दोस्तों। आप ये भी